Dr. Payal Dande, on behalf of Maharashtra Wiki Culture and Tourism Council, welcome you all. So this is a small certificate of appreciation from our side for Honorable Advocate Yashomati Thakur ma'am. We, as an Indian, we are here gathered to discuss about our culture and Sanskriti. Yeah, it gives me immense pleasure to introduce our founder member, Dr. Harbin Arora. She is the founder of Women Indian Chambers of Commerce and Industry, which is famously known as Wiki. Harbin ji has been an iconic lady in the woman empowerment. So we are really blessed to have her leader as a leader. Let me take the opportunity to introduce Mrs. Narinda Kaur, who is so dear and near to us. Narinda Kaur is a founder of the Women Power Unleash Phoenix Healing and Self-Esteem Coach, who helps women to raise the phoenix in themselves and live a supremely empowered and dignified life with healthy self-esteem, like what you can see on her face. She's an assistant general manager corporate in India's leading pharma company, certified pranic healer, motivational speaker, ICF certified transformational life coach, and NLP practitioner. Wait, this is not done. She is also a hot model India World 2020. An author, traveler, trekker, explorer, food lover, and a fitness enthusiast, which you can see on her face. She is full in charge of her own journey. She believes in living life to the fullest. A woman with values, standards, radiant smile, virtues, clarity of mind and thought. She laughs without fear of the future. With an educational background of MBA in marketing, MA in political science, and the various certificates from Skyline Business Schools, a PG diploma in HR management, she holds more than 20 years of experience as a corporate professional, travel, and event expert. I feel extremely privileged to call Mrs. Simran Chawla, Council Member, Maharashtra State Culture and Tourism, to kindly felicitate Ms. Narinda Kaur. Good evening, Narendra Madam. It's a great honor to introduce you, to welcome you for this program. As this is the inauguration of Maharashtra State Council for Culture and Tourism, I would like to welcome you in Marathi. Aami tumse khub swagat karat ahot. Aami tumse aabhari aho ki tumhi aale. Thank you. Welcome. Thank you so much. Thank you, ma'am. This is a small certificate of appreciation from all of us for you. Thanks a lot. Thank you so much. I'm really, really grateful to all of you. And आज मुझे इतनी खुशी हो रही है कि हम लोगों ने जब अरविंद जी ने मुझे एक मैसेज भेजा कि आई वुड लाइक टू नेशनल प्रेसिडेंट के लिए कि ये पोस्ट के लिए और ट्रैवल का मेरा बैकग्राउंड रहा है पिछले 20 सालों का. सो आई एम वेरी पैशनेट अबाउट ट्रैवल बिकॉज समहाउ ट्रैवल इज एन ऑइंटमेंट फॉर मी, यू नो. तो मुझे ऐसा लगता है कि बस दुनिया में हमारे भारत में इतना कुछ है कि जो हमने अभी तक उसको देखा ही नहीं है, कि अगर हम सालों लगा दें तब भी हम पूरा कर नहीं पाएंगे कि हमें इतनी सारी जगह है, इतने सारे मॉन्यूमेंट्स हैं, इतने सारे किले हैं, इतने सारे जेम्स हैं, ज्वेलरी है, सब कुछ है. तो बाहर से लोग देश विदेशों से यहाँ आ रहे हैं, महीनों लगाते हैं, तीन तीन महीने, छः छः महीने लगाते हैं पूरा इंडिया घूमने के लिए. बट हम इंडियंस अपने आप को, अपने भारत को कितना जानते हैं, कितना हम उससे जुड़े हुए हैं और कितनी हम उसकी पहचान करते हैं. इतनी डाइवर्सिटी है हमारी इंडिया में, कल्चर है, ट्रेडिशंस हैं, जो कहीं किसी देश में नहीं मिलेंगे आपको, जो एक इंडिया में मिलेंगे. तो इंडियंस को तो सारी दुनिया पूछती है क्योंकि उनकी जो कल्चर, हमारा जो ट्रेडिशन है, हमारा जो कल्चर है, हमारी जो चाह है, हमारी इमोशंस हैं, वो कहीं और नहीं मिलने वाले आपको. तो ये मेरा सौभाग्य है कि कल्चर एंड टूरिज्म मिला, बिकॉज ये मेरे दिल को छूता है और इससे मैं बहुत जुड़ी हुई हूँ बचपन से. क्योंकि मेरे पेरेंट्स रेलवे से हैं तो हम लोगों ने ट्रेन में बहुत सफर किया, तो
तो बचपन से ट्रेन में पूरे भारत में कहीं घूमना है कुछ है तो हम लोग बहुत ट्रैवल करते थे और मेरा ट्रैवल से बहुत ही दिल का रिश्ता है। तो उसके बाद फिर धीरे धीरे एरोप्लेन आ गए, एरोप्लेन से शुरू हो गए, चलो ट्रैवल तो करना ही है, तो ट्रैवल ऐसा रहा। तो भारत का कोना कोना भी मैंने नहीं देखा है और मुझे देखना है। सबसे बड़ी मेरी ये चाह है कि हर चीज को, हर जगह का एक्सपीरियंस करूं, हर हर उस क्षेत्र का, हर उस सिटी का, जो कि हम आए इस दुनिया में तो शायद इस चीज का एहसास हमें होना चाहिए कि हम ऐसे देश में पैदा हुए हैं जिस चीज जिसमें आपको सब कुछ मिलेगा। तो एक्सपीरियंस द अनएक्सप्लोर्ड, इसका हमारा टैगलाइन ही यही है कि हमने पहले भारत को भारत से मिलाना है। तो भारतवासियों को भारत से मिलाने के लिए पहले अपने भारत को जानो। बाहर लोग विदेशों में जाते हैं, बहुत घूमते हैं कि यहाँ का उस कंट्री का वो अच्छा है, इस कंट्री का वो, बट अपने देश के बारे में हम कितना बात करते हैं, अपने देश के लिए हम कितना लोगों को बताते हैं कि हमारी कंट्री में ये लद्दाख अच्छा है, कश्मीर अच्छा है, क्या वो स्विट्जरलैंड से अच्छा नहीं, वो बहुत सुंदर है। अगर हम कश्मीर की बात करते हैं तो वो स्विट्जरलैंड से सुंदर है। अगर हम लद्दाख कहते हैं तो ऐसी कोई जगह नहीं होगी। अगर हम दार्जिलिंग कहते हैं तो वहां की चाय जैसी कहीं चाय नहीं मिलेगी। तो ऐसी ऐसी जगह हैं हमारे पूरी इंडिया में जो कि बहुत ही पॉपुलर हैं, जिनको हमें दर्शाना है। और जो क्षेत्र, जो चीजें अधूरी हैं, जो अछूते रह गए हैं, जिनका हमने अभी तक एक्सप्लोर नहीं किया है, वो हमें दर्शाना है हम लोगों को अपने माध्यम से, कि वो ऐसे अट्रैक्ट करके लोगों को कि इसी स्क्रीन पे दिखाएं कि ऐसा है हमारा भारतवर्ष, इस तरीके की दुनिया है हमारी। तो कि हमारे पहले इंडियंस को पता चले कि हमारे भारत में कितना खजाना छुपा हुआ है। बाहर के लोगों को तो अट्रैक्ट वो ऐसे ही हो जाते हैं क्योंकि उनको पता है कि इंडिया में बहुत कुछ है, एक्सप्लोर तो वही करके गए थे। बट हमारे भारतवासियों को इस टाइम पे जगाना है कि हम लोगों की इंडिया में सब कुछ है जो कि बाहर की कंट्रीज में भी नहीं मिलने वाला। वहां का कल्चर नहीं मिलेगा ऐसा, वहां का ट्रेडिशन नहीं है, यहाँ का डाइवर्सिटी इतनी है हमारी चीजों में। तो इसीलिए विभिन्न रंगों से रंगी भारत की ये तस्वीर कितनी आकर्षक है, यही हमें दर्शाना है। लेखकों ने हमारे देश में ऐसे ऐसे मनोरमा स्थल हैं जहाँ कवि को कविता लिखने के लिए, शायर को शायरी करने के लिए, लेखक को अपनी लेखिका लिखने के लिए और कलम चलाने के लिए मजबूर कर देते हैं। और उत्तराखंड के अगर पहाड़ों पे जो बारिश हो रही है, वहां पे अगर आप बैठ के वो सोचें कि किस तरीके की तस्वीर सामने आएगी आपके, किस तरीके का आपके अंदर विचार आएंगे, तो वो एक लेखक ही जान सकता है, वो एक कवि ही जान सकता है। और ऐसे ऐसे कवि हैं हमारे जो कि दसवीं क्लास से हम पढ़ते आ रहे हैं, सुमित्रा नंदन पंत जी, कितनी कविताएं लिखी हैं उन्होंने भारत के ऊपर, कितना कुछ दर्शाया है, जो कि हमें उस चीज को जो हम पहले करते थे उस चीज को हमें दर्शाना है, उस चीज को हमें सामने लाना है कि कितना महान है हमारा भारत और कितनी महान है यहाँ की भारत की महिलाएं, जिनको ये स्वर्ण मौका मिला है आज कल्चर एंड टूरिज्म के माध्यम से कि इस भारत को स्वर्ण, इसको और तरीके से स्वर्ण बनाने का, किस तरीके से उसको हम दर्शाएं कि एक ऐसी तस्वीर सामने आए कि सारी दुनिया हम पर प्राउड करे, हम पर स्वाभिमान करे कि ये है हमारा भारत। तो एक छोटी सी कविता बोलना चाहूंगी अपने भारत के ऊपर। अनेकता में एकता ही हमारी शान है, इसलिए हमारा भारत देश महान। संस्कृति मन और आत्मा का विस्तार है, जब तक संस्कृति है तब तक आस है, बिना संस्कृति मानवता का विनाश है। ताल्लुक है मेरा उस संस्कृति से जिसकी बेटी अगर गुड़िया भी खरीदे तो दुपट्टा साथ लेती है, पर पग पग पर जहां बोली बदले बदले वेशभूषा, पकवानों की बात अलग है, त्योहार भी न्यारा ऐसा भारत हमारा। हमारा कल्चर पंखों की तरह है और हम छोटे पक्षी की तरह, अगर आपको हमेशा उड़ते रहना है तो अपनी संस्कृति ना भूलें। 25 जनवरी 26 जनवरी को राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है जिसका उद्देश्य भारतीय पर्यटन को बढ़ावा देना है। इसे बढ़ावा देकर इस देश के आर्थिक विकास में भी सहयोग दे सकते हैं। भारत विविधता का देश है, पर्यटन अपार संभावनाएं हैं जिसमें हम महिलाओं ने भी योगदान देने की ठानी है। हम देश पर्यटन में ला चुके हैं हर तरह की क्रांति।
मगर भारत में ही मिलती है अध्यात्म और शांति। धन्यवाद। और आज ये एक सुनहरा मौका है मेरे लिए और आज सब महिलाओं के लिए जो हमें सुन रही हैं, जो हमें देख रही हैं, और भारतवर्ष की हर उस महिला के लिए जो घर के अंदर है, जो ये सोचती है कि महिलाओं के अंदर इतनी ताकत है कि वो जब कुछ करने पर आए तो दुनिया की हर ताकत को बदल सकती हैं। तो वंडरफुल लवली लेडीज, इट इज रियली अ मैटर ऑफ प्लेजर एंड प्राइड फॉर मी टू बी एसोसिएटेड विद दिस ग्रुप। थैंक यू सो मच। India has been known for its cultural heritage and tradition. India's glorious traditions and rich cultural heritage are closely related to the development of tourism. Its magnificent monuments, authentic cuisines, flora and fauna, handicrafts, soulful spirituality, and lots more attract a number of tourists from all over the world. I, Narendra Kaur, National President of Culture and Tourism Sector at Wiki, author of the book, The Phoenix from Ashes to Rebirth, motivational speaker, NLP practitioner, and a woman empowerment coach who stands for the dignity and self-worth of women. Welcome all of you to experience the unexplored with us. So this year, we, the team of Wiki of Culture and Tourism Sector, will bring you the hidden treasures of India at the very step of your screen. So stay tuned with us to enjoy this authenticity, the delicacies, the bliss, the spirituality, all on one platform. Thank you. Namaskar. Culture and tourism is natural to India. I mean, the culture that we have, which is so ancient, and the traditions, and there's so much diversity and beauty in all corners of India. But before we can tell others to come and engage in tourism from abroad, I think it's important that we all in India assume this connection with our culture, with the diversity of our culture, and start traveling to the corners of India. And thank you so much, Payal, and you're a great host. I would like to congratulate you and Tasneem ji ki jis tarike se aaj aapne pura ka pura program ko host kiya hai, jis tarike se aapne isko is flow mein leke aaye ki hame time ka pata hi nahi chala ki 9 baj rahe hain, and sari females jo yahan pe hamare saath baithi hain apne ghar ke sare kaam chhod kar aur aaj is jagah par सब सारी फैमिली आपको सपोर्ट कर रही है और इस प्लेटफॉर्म पर हम लोगों के साथ है, एंड आई एम रियली वेरी ऑनर्ड एंड रियली ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू एंड द होल टीम। बहुत स्ट्रेंथ है आप में और बहुत कुछ आगे करने की और बढ़ने की शक्ति है, तो इसको बरकरार रखिए, हमेशा अपनी एनर्जीज बना के रखिए। और तस्नीम जी के अंदर तो वैसे ही बहुत बहुत ही बहुत जबरदस्त पॉजिटिव एनर्जी है, तो इनको मैं जब भी फोन करती हूँ मैं मेरे अंदर तो बहुत जबरदस्त वाली और आ जाती है, तो इनसे रोज बात करिए, रोज इनको पूछो क्या करना है कैसे करना है। सो दैट्स व्हाट आई कैन से दैट, एंड यू हैव अ ग्रेट टीम तस्नीम जी, एंड आई वुड लाइक टू कांग्रेचुलेट ईच वन ऑफ यू। रियली यू हैव अ वेरी वेरी ग्रेट टीम, बहुत ही सब मेहनती है, सब ने जुड़ के, मैं सबको किसी को पर्सनली, बहुत से लोगों को नहीं भी पहचानती थी, इसके बावजूद भी सब ने बहुत सपोर्ट किया। थैंक यू सो मच एवरीवन, द नेशनल काउंसिल टीम जो हमारे साथ ज्वाइन हुई, स्टेट काउंसिल टीम्स गुजरात और जो अलग अलग जगह से हमारे साथ ज्वाइन हुए हमको सपोर्ट करने के लिए, बहुत बहुत आप लोगों का शुक्रिया। और हम उम्मीद करते हैं कि हम महाराष्ट्र क्यों, हम तो पूरा देश साथ में मिलकर हम एक्सप्लोर करेंगे, ऐसा जरूरी थोड़ी है कि हम महाराष्ट्र, हम एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के सपोर्ट के साथ हमारे देश को हम एक्सप्लोर करेंगे, लोगों के सामने लाएंगे। थैंक यू। और एक 11 है तो 11 और 11 कितनी होंगे और उसके बाद कितना होगा, तो हम वुमेन के अंदर तो इतनी ताकत है कि हम सारे देश पे क्या सारे संसार के ऊपर भारी पड़ सकती है, तो इसलिए तो जितनी जुट के साथ में काम करेंगी
उससे बहुत ताकत पड़ेगी. थैंक यू सो मच एवरीवन. बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू मैम फॉर विशिंग ऑल ऑफ अस. आई वुड लाइक टू लेट यू नो दैट मेरे में इतना आज एनर्जी नहीं था कि मैं इतना टाइम बैठ सकूं आफ्टर माय सर्जरी, बट आई एम एस्टोनिश्ड टू सी दैट आई एम सिटिंग ऑल द टाइम, व्हिच आई एम डूइंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम आफ्टर आई हैव बीन अंडरवेंट द सर्जरी. सो इट्स ऑल बिकॉज ऑफ द मोटिवेशन दैट हैज कम फ्रॉम दिस प्रोग्राम. वंडरफुल वंडरफुल वंडरफुल. ऑल द बेस्ट टू योर महाराष्ट्र टीम एंड बाकी इंडिया के साथ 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 हम महाराष्ट्र के साथ साथ हम बाकी इंडिया में भी सारा काम करने वाले हैं तस्नीम जी. तो ये आपका ये बेड़ा जो आपने उठाया है साथ में बाकी स्टेट्स पे भी हम काम करेंगे. बिफोर वी एवरीवन स्माइल. यस एवरीवन स्माइल. दिस इज द विनिंग टीम.